बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इम्तियाज़ एजुकेशन। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे। एक नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूं। दोस्तों, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA की जानब से LDC और स्टेनोटाइपिस्ट का रिजल्ट जारी कर दिया गया है जी। इसमें शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स को टाइपिंग टेस्ट के लिए मैसेज भी आ रहे हैं। ठीक है जी। तो आप जो NPFTS जो ऑफिशियल पोर्टल है जी, NPFTS यानी कि नेशनल पुलिस फाउंडेशन, ठीक है जी। तो इस पोर्टल के ऊपर अब रिजल्ट भी जारी कर दिया गया जी। पहले कैंडिडेट्स को डायरेक्ट मैसेज आए थे, लेकिन अब यहाँ पर आप देख सकते हैं रिजल्ट पोर्टल के ऊपर भी आ चुका है। तो आज की वीडियो बात करेंगे कि किन लोगों को टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जा रहा है जी, पासिंग मार्क्स कितने हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आप क्लिक हेयर के ऊपर करके आप अपने जो है स्लिप डाउनलोड कर सकते हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो दोस्तों, आपका जो रिजल्ट जारी हुआ है ना, इसमें अगर आपके 50 मार्क्स आए हैं तो आप पास हैं। अगर आपके 50 मार्क्स नहीं आए तो आपका टाइपिंग टेस्ट नहीं लिया जाएगा। ठीक है जी। तो जिन कैंडिडेट्स को टाइपिंग टेस्ट के लिए मैसेज आए हैं उनके जो है 50 मार्क्स आए हैं जी टेस्ट में। ठीक है जी। रिटन टेस्ट में जो कंप्यूटर CBT टेस्ट हुआ था, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, तो उनके 50 मार्क्स हैं, इसलिए उनको टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जा रहा है स्टेनोटाइपिस्ट की पोस्ट और लोअर डिवीजन क्लर्क यानी कि LDC के लिए। बाकी जिन स्टूडेंट्स का स्टेटस आ रहा है जी कैंडिडेट नॉट फाउंड, तो इसका ये मतलब है कि भाई आप क्वालिफाई नहीं कर सके, आपके 50 से कम मार्क्स है। ठीक है जी। जिन कैंडिडेट्स के 50 मार्क्स आए हैं वो कैंडिडेट्स टाइपिंग टेस्ट के लिए शॉर्ट लिस्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पर आप अपना CNIC नंबर, मोबाइल नंबर लिखकर लॉगिन करके आप जो अपनी स्लिप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है जी। तो पहले जो पोस्टें हैं सब इंस्पेक्टर, असिस्टेंट कांस्टेबल ड्राइवर, इनके भी जिनके 50 मार्क्स थे उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया गया था। तो LDC स्टेनोटाइपिस्ट और नेक्स्ट जो असिस्टेंट और UDC रहते हैं जी, उनके भी अगर आपके 50 मार्क्स आएंगे तो आप जो है नेक्स्ट राउंड के लिए क्वालिफाई करेंगे इंटरव्यू के लिए या फिर टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो परेशान ना हो जी, अगर आप नाकाम हुए हैं तो ये एक जो है अपने आप को समझे कि मैंने ज़्यादा मेहनत करनी है। ठीक है जी। तो मायूस ना हो। ठीक है जी। अगले टेस्ट के लिए अपने आप को जो है प्रिपेयर करें। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। में ज़रूर याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।